प्याज पे संतरे का जूस क्यों डाल रही है? तो बताती हूँ क्यों डाल रही हूँ। एयर क्वालिटी इतनी ज्यादा खराब है कि हर दूसरे बंदे को कफ, कोल्ड, सोर थ्रोट हो रहा है। तो आज ये एक होममेड कफ सिरप बताऊंगी जिसको आपने ट्वाइस अ डे लेना है और 3-4 दिन में आपकी खांसी खत्म। इसके लिए हमने करना क्या है, एक ब्लेंडर में हमने एक प्याज लेना है, एक संतरे का रस उसमें स्क्वीज कर देना है, उसको अच्छे से ब्लेंड करना है और उसका जो जूस निकला है उसको हमने एक बोल में डाल देना है। उसमें हमने आधा नींबू स्क्वीज करना है और 1 चम्मच शहद डालना है। होममेड कफ सिरप रेडी है जो आपको दिन में 2 बार लेना है, 4 दिन तक लेना है और खांसी खत्म।